हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपसे बात करने वाला हूं टैप एंड नॉइस के बारे में। जो मीटियोर 350 पे टैप एंड नॉइस आती है, बहुत सारे लोगों में से, आप में से, मेरे व्यूअर्स में से मुझे कमेंट किया, मुझे पर्सनल मैसेज किया कि टैप एंड नॉइस उनकी बाइक से आ रही है और उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँ मैं और उनको बताऊँ कि क्या ये प्रॉब्लम है और इसका अगर ये प्रॉब्लम है तो इसका सोल्यूशन क्या है। तो आज की इस वीडियो में टैप एंड नॉइस के बारे में एकदम डिटेल से बात करेंगे। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको समझा दूंगा ये टैप एंड नॉइस क्यों आ रही है बाइक से और इसका सोल्यूशन क्या है और कब ये प्रॉब्लम है और ये कब प्रॉब्लम नहीं है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको बताने वाला हूं दोस्तों। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए ऐसी ही बहुत सारी मीडियो से रिलेटेड वीडियोज़ लाते रहे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करिए। वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं, लेट्स गेट गो। अब सबसे पहले दोस्तों मैं आपको अपनी बाइक की आवाज़ सुनाता हूँ, ठीक है। ऑन करता हूँ इग्निशन और बाइक को स्टार्ट करते हैं। चलिए ठीक है, अब मेरे इंजन की नॉइज़ सुनिए। तो आपको एक टिक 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 वाली नॉइज़ सुनाई दे रही होगी, यही है टैप एंड नॉइज़। अब आपको ये सोच रहे होंगे कि ये टैप एंड नॉइज़ तो मेरी बाइक से भी आ रही है, तो मैं अब आपको डिटेल में समझाता हूँ इसके मतलब ये क्यों होता है। तो दोस्तों जैसा कि आपको मैंने अपनी बाइक में भी सुना है, इसमें भी टैप एंड नॉइज़ आ रहा है। अब ये होता क्यों है, मैं आपको ये समझाता हूँ क्या ये प्रॉब्लम है। सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि हर बाइक में, हर मीटियोर में टैप एंड नॉइज़ आती है। हर यूसी इंजन वाली बाइक में टैप एंड नॉइज़ कंपलसरी है, वो आती ही है। इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है, टैप एंड नॉइज़ आना एकदम बिल्कुल नॉर्मल है। बस यहाँ पे बात क्या है कि एक सर्टेन डेसिबल तक, डेसिबल आप समझ रहे, साउंड को मेजर करने का जो यूनिट होता है वो डेसिबल में मेजर किया जाता है। तो एक सर्टेन डेसिबल तक लिमिट होती है, वहाँ तक वो टैप एंड नॉइज़ नॉर्मल है। अगर एक सर्टेन लिमिट जो इसका परमिसिबल लिमिट है उससे ऊपर होती है डेसिबल से इसकी नॉइज़, तो ही उसे प्रॉब्लम कहा जाता है। तो कहा जाता है कि टैप एंड नॉइज़ की जो परमिसिबल लिमिट डेसिबल में है उससे ज़्यादा नॉइज़ आ रही है, तब टैप एंड आपके टैप एंड में कुछ प्रॉब्लम, फिर उस आपके इंजन को खोल के उस टैप एंड को एडजस्ट किया जाता है। ये बात होती है, आप समझ रहे हो। तो आपकी बाइक से टैप एंड नॉइज़ अगर आ रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको कुछ प्रॉब्लम है, आपको उसको ठीक कराना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। वो बिल्कुल नॉर्मल है, सर्टेन लिमिट तक आती है। एक अगर बहुत ज़्यादा आ रही है तो प्रॉब्लम है। अगर आपको शक है, आपको कोई कन्फ्यूजन है कि मेरी बाइक से मुझे ज़्यादा हो रहा है, तो इसका सिंपल सॉल्यूशन यही है कि आप चले जाओ अपने नज़दीकी सर्विस सेंटर, ऑथोराइज सर्विस सेंटर में। वहाँ पे उनके पास होता है डेसिबल मीटर, जिससे वो मेजर करते हैं। उनको सर्टेन पता भी होता है कितना लिमिट तक वो डेसिबल होना चाहिए। सॉरी, मुझे वो पता नहीं है परमिसिबल लिमिट कितनी है, ठीक है, उनको पता होता है। तो वो सिंपली आपके डेसिबल मीटर से आपके इंजन के पास उस नॉइज़ को मेजर करेंगे। सर्टेन डेसिबल जितना होता है लिमिट, अगर उससे ज़्यादा है तो वो खुद बता देंगे और आपके फिर इंजन को वो आपकी जो टैप एंड है उसे फिर एडजस्ट कर दिया जाएगा। वैसे थोड़ा सा वो टैप एंड नॉइज़ आना वो नॉर्मल है, ये आप जान लीजिए। तो यही है सिंपल इसका लॉजिक दोस्तों, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बहुत ज़्यादा उस पर डाउट हो रहा है तो आप जाके सिंपली चेक करवा लीजिएगा, उनके पास होता है डेसिबल मीटर आपके सर्विस सेंटर में। सिंपली इसका यही सॉल्यूशन है, ठीक है। तो ऐसा घबराने की जरूरत नहीं है, वो थोड़ा सा टैप एंड नॉइज़ तो आता ही है, ठीक है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। उम्मीद है आपके जो डाउट्स होंगे वो क्लियर हो गया, और कोई अगर डाउट्स हो, बचा हो, तो प्लीज़ पूछिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में, मैं आपको ज़रूर आंसर करता हूँ, ठीक है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करें, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।